Assalamu alaikum. My name is Zahid Iqbal and I'm a lecturer of biochemistry. Today, what we are going to read, that is about the pentose pathway. Hexose monose, what will happen? HMP shunt, which is called hexose. What will happen? Monophosphate. Hexose monophosphate shunt. जिसे दूसरा नाम क्या बोलते हैं? HMP shunt बोलते हैं. Hexose monophosphate shunt और HMP shunt. यानी इसको क्या बोलते हैं? यानी hexose monophosphate shunt बोलते हैं. Hexose monophosphate क्या बोलते हैं? Shunt. के hexose monophosphate shunt बोला जाता है. What is hexose monophosphate shunt? के hexose monophosphate shunt क्या है? कि देखिए, इससे पहले हम एक चीज देखती है कि जो ग्लूकोज का मॉलिक्यूल है, वो ग्लूकोज का मॉलिक्यूल सिंपल ब्रेक डाउन हो जाता है पाइरोकेसर के अंदर. पाइरोकेसर के अंदर पाइरोकेसर ब्रेक डाउन हो जाता है एसिटाइल कोएंजाइम के अंदर. Acetyl coenzyme A enter into the Krebs cycle and produce energy. ये energy produce करता है. क्या अगर ये Krebs cycle के अंदर enter होता है तो क्या produce करता है? It is used to drive the energy or used for the production of the energy. ये energy production के अंदर क्या होता है? Involved होता है. One of the alternate pathways also be present. कि एक alternate pathway मौजूद होता है जिसके अंदर क्या होता है? Glucose undergoes glycol. अब देखिए कि ये प्रोसेस पहला क्या कहता है? ग्लाइकोलिसिस. एक और पाथवे भी है कि ग्लूकोज ग्लाइकोलिसिस की बजाय किसमें चेंज हो जाता है? एक और कंपोनेंट के अंदर. यानी अगेन ग्लाइकोलिसिस के फर्स्ट स्टेप सेम है, ग्लूकोज 6 फॉस्फेट के अंदर चेंज होता है. और अगर ग्लाइकोलिसिस में जाने का ग्लूकोज 6 फॉस्फेट एंटर होगा, अगर ग्लाइकोलिसिस में नहीं जाना तो इट इज यूज टू प्रोड्यूस अ 6 फॉस्फो ग्लूकोलेक्टोन. 6-phosphate glucolactone, which is an important step towards the production of the important thing. अब ये 6-phosphate glucolactone क्या decide करता है? कौन से चीज decide करती है कि 6-phosphate glucolactone ही बनेगा? We think is very much important for the conversion of 6-phosphate glucose 6-phosphate into 6-phosphate glucolactone. पाथवे को अगर देखें, ये पाथवे कौन डिसाइड करता है? दिस पाथवे इज एक्चुअली डिसाइडेड. ये पाथवे क्या होता है? डिसाइड करता है. कौन सी चीज डिसाइड करती है? NADPH. NADPH वैल्यू क्या करती है? डिसाइड करती है. NADPH की क्या होती है? ये अमाउंट क्या करती है? डिसाइड करती है. इफ द अमाउंट इज लेस देन क्या हो जाएगा? दिस पाथवे इज स्टार्टेड एंड द ग्लाइकोलिसिस इज इनहिबिटेड. HMP shunt की मेन रीजन क्या है? मेन रीजन है NADH2 की अमाउंट. अगर इसकी अमाउंट क्या हो जाए? कम हो जाए तो ये पाथवे क्या हो जाता है? स्टार्ट हो जाता है. एंड दिस पाथवे इज गेट स्टार्टेड. द फेट ऑफ ग्लूकोज ग्लाइकोलिसिस या हेक्सोज मोनोफॉस्फेट, ये दो प्रोसेस. और रेलेटिव कंसंट्रेशन ऑफ NADP और NADPH2 ही क्या करती है? डिसाइड करती है. हेक्सोज मोनोफॉस्फेट शंट किन सेल्स के अंदर होती है? In which cells occurrence देखिए, in which cells the hexose monophosphate shunt occur? In which type of the cell hexose monophosphate shunt occur? Hexose monophosphate shunt किन type के cells के अंदर क्या होता है? ये process हो रहा होता है. That process can be take place in the क्या हो जाएगा? Adipose tissue. इसी तरह से erythrocytes, liver. This process can be occur in adipose tissue. This process can be occur in adipose tissue, in liver, in क्या हो जाएगा? Erythrocytes, यानी red blood cells. Erythrocytes, erythrocytes are RBCs. क्योंकि RBCs के अंदर Krebs cycle का process नहीं involved होता, mitochondria involved नहीं होता, जैसे ये process नहीं होता. And then क्या हो जाएगा? That is testes, adrenal gland.
occur in testes, then adrenal glands. This process can also be occur in adrenal glands. ये adrenal glands के अंदर भी process हो रहा होता है. And this process can also be occur in क्या होता है? The lactating mammary glands. Lactating mammary glands. तो ये इनके अंदर क्या होता है? Mammary gland cells के अंदर ये इन glands के अंदर क्या होता है? Process हो रहा होता है. ये occurrence अगर देखी जाए, occurrence को देखा जाए तो क्या होता है? ये occur कैसे होते हैं? अगर इनके occurrence को देखा जाए तो क्या हो जाएगा? Adipose tissue, liver cells, erythrocytes, testes, adrenal, ये क्या हो जाएगा? Glands and as well as lactating mammary glands, इन cells के अंदर ये process हो रहा होता है. अब अगर देखा जाए तो monophosphate shunt, इन process को तो हमने देख लिया. Next अगर देखा जाए तो ये process दो तरह से होता है. एक्सोज मोनोफॉस्फेट शंट क्या होता है? फ्रेगमेंटेड इनटू टू स्टेप साइटोसोल. अगर देखिए दिस स्टेप्स फॉर एचएमपी शंट दैट कैन बी टेक प्लेस इन द साइटोसोल. साइटोसोल क्या होता है? साउंड पार्ट ऑफ द साइटोप्लास्ट. यानी इन सेल्स के साइटोसोल्स के अंदर प्रोसेस ये हो रहा होता है. इट कैन बी डिवाइडेड इनटू टू डिफरेंट यानी टू डिफरेंट फ्रेगमेंट्स के अंदर एचएमपी शंट को डिवाइड किया जाता है. वन इज सेड टू बी ऑक्सीडेटिव पार्ट्स. द अदर इज सेड टू बी क्या कहेंगे? नॉन ऑक्सीडेटिव पार्ट्स. इट कैन बी डिवाइडेड इनटू टू डिफरेंट कैटेगरी ऑक्सीडेटिव पार्ट एंड नॉन ऑक्सीडेटिव पार्ट. ये दो पाथवे के अंदर डिवाइड किया जाता है. ऑक्सीडेटिव पाथ और नॉन ऑक्सीडेटिव पाथ ये दो पाथवे के अंदर क्या किया जाता है? डिवाइड किया जाता है. अब क्या हो जाएगा? ऑक्सीडेटिव फेज. व्हाट इज ऑक्सीडेटिव फेज? द फेज इन विच ऑक्सीजन इज प्रेजेंट. ऑक्सीजन प्रेजेंट हो यानी फॉर द रिएक्शन पर्पस के लिए यूटिलाइज हो रही हो, दिस फेज इज सेड टू बी ऑक्सीडेटिव. एंड नॉन ऑक्सीडेटिव इन विच नो ऑक्सीजन इज प्रेजेंट. जिसके अंदर ऑक्सीजन प्रेजेंट ना हो, नो ऑक्सीजन इज प्रेजेंट, इनके प्रोडक्ट थोड़े से क्या हो जाएंगे? डिफरेंट. ऑक्सीडेटिव पाथवे एंड एज वेल एज द नॉन ऑक्सीडेटिव पाथवे. अगर इन दोनों पाथवे को देखा जाए तो इनके क्या हो जाएंगे? इन दोनों पाथवे को अगर देखा जाए तो इन दोनों पाथवे के अंदर क्या हो जाएगा? डिफरेंस होगा. इनके प्रोसेसेस का क्या हो जाएगा? डिफरेंस होगा. यानी डिफरेंस क्या हो जाएगा इन दो प्रोसेस के दरमियान क्या होगा? अगर करेगा कौन से दो प्रोसेस? अगर देखा जाए एक आपके पास ऑक्सीडेटिव पाथवे, एक क्या हो जाएगा? नॉन ऑक्सीडेटिव पाथवे. ये दो पाथवे हैं जिनके अंदर क्या होता है? डिफरेंस अकर होता है. उन दोनों पाथवे के अंदर अगर डिफरेंस देखा जाए वो डिफरेंस क्या हो जाएगा? ऑक्सीडेटिव पाथवे का डिफरेंस कुछ और है और नॉन ऑक्सीडेटिव पाथवे का डिफरेंस क्या है? कुछ और है. ऑक्सीडेटिव और एज वेल एज नॉन ऑक्सीडेटिव. अब इन दोनों पाथवे के अंदर डिफरेंस क्या है? तो पहले हम क्या पढ़ते हैं? द फेज स्टार्ट विद ऑक्सीडेटिव फेज. क्या है? स्टार्ट विद ग्लूकोज 6 फॉस्फेट. अब हम पहला देखते हैं ऑक्सीडेटिव फेज. और ऑक्सीडेटिव पाथवे, ऑक्सीडेटिव पाथवे ऑफ क्या हो जाएगा? दिस हेक्सोज मोनोफॉस्फेट शंट. ऑक्सीडेटिव पाथवे ऑफ हेक्सोज मोनोफॉस्फेट शंट. इसमें क्या हो जाता है? किस तरह की चेंजेस आती है? कैसे चेंजेस आती है? ये देखिए हमारे पास होता क्या है? ग्लूकोज फर्स्ट कार्बन, सेकेंड, थर्ड, फोर्थ, ये फाइव और ये सिक्स. अब क्या करेंगे? लास्ट कार्बन पे हमको लिख फर्स्ट कार्बन एट दी आइडिया, थर्ड कार्बन पे ओएच लेफ्ट साइड, ऑल ऑफ द ओएच इज एट राइट साइड, अपोजिट साइड ऑफ ओएच शुड बी हाइड्रोजन एटम. दिस इज सेड टू बी अ ग्लूकोज. फर्स्ट ऑफ ऑल ग्लूकोज इज कन्वर्टेड इनटू अ ग्लूकोज 6 फॉस्फेट. द फर्स्ट स्टेप ऑफ ग्लाइकोलाइसिस इज सेम. ग्लूकोज इज कन्वर्टेड इनटू ग्लूकोज 6 फॉस्फेट. One molecule of ATP is utilized and converted into ADP. और क्या हो जाएगा? In the presence of a magnesium ion, and this reaction can take place in the presence of an ion, there is said to be a glucokinase. कि glucokinase की मौजूदगी में हो रहा है. और hexokinase. अब क्या हो जाएगा? एक phosphate आगे इस condition में attach हो जाएगा. क्या बनेगा? आपके पास glucose क्या हो जाएगा? 6 phosphate.
It is converted into a glucose 6 phosphate. ये glucose 6 phosphate के अंदर क्या हो जाएगा convert हो जाएगा. It is now converted into a glucose 6 phosphate. ये glucose 6 phosphate के अंदर क्या हो जाएगा convert हो जाएगा. Then glucose is converted into a glucose 6 phosphate. ये glucose क्या हो जाएगा glucose 6 phosphate के अंदर क्या हो जाएगा convert हो जाएगा. In the oxidative pathway, the glucose is converted into a glucose 6 phosphate, which is same as that of the glycolysis. Then this pathway is converted into a glucose 6 phosphate होगा. It is converted into किस चीज के अंदर 6 phosphate glucolactone के अंदर क्या हो जाता है convert हो जाता है. It is converted into a 6 phosphate glucolactone. अब किस तरह से 6 phosphate glucolactone के अंदर convert होता है ये process देखते हैं. यानी ketone उसके अंदर क्या हो जाता है change हो जाता है. Now glucose is converted into a 6-phosphoglucolactone. It is converted into a 6-phosphoglucolactone. या क्या हो जाएगा? यानी 6-phosphoglucolactone के अंदर क्या हो जाएगा? किस तरह? पहले ये समझे. अब हम इसके अंदर changes देखेंगे. Changes किस तरह की? At which carbon the changes can be occur? किस carbon पे changes हो रही हैं और किस तरह की changes हो रही हैं ये देखें. अब 6-phosphoglucolactone के अंदर किस तरह से कन्वर्ट देखें ये क्या है ग्लूकोज एंड देन इट इज कन्वर्टेड इनटू अ 6-phosphate यानी क्या होगा ग्लूकोज 6-phosphate के अंदर क्या हो रहा है कन्वर्ट हो रहा है इट इज कन्वर्टेड इनटू अ ग्लूकोज 6-phosphate कि ये ग्लूकोज 6-phosphate के अंदर क्या हो जाता है कन्वर्ट हो जाता है ग्लूकोज 6-phosphate के अंदर क्या हो जाएगा कन्वर्ट हो जाएगा देन ग्लूकोज 6-phosphate किसके अंदर कन्वर्ट हो जाएगा पहले ये समझिएगा टू स्टेप रिएक्शन मैं इसको टू स्टेप के अंदर ही करता हूं पहला स्टेप ये वाला ग्रुप जो है ये क्या हो जाएगा ऑर्गेनिक रिड्यूस हो जाएगा और ये किस में चेंज हो जाएगा अल्कोहल के अंदर दिस ग्रुप इज कन्वर्टेड इनटू अ अल्कोहल फर्स्ट स्टेप के अंदर द ग्रुप इज कन्वर्टेड इनटू अल्कोहल कि ये फर्स्ट ग्रुप किस में कन्वर्ट हो जाएगा अल्कोहल के अंदर क्या हो जाएगा कन्वर्ट हो जाएगा द फर्स्ट ग्रुप इज कन्वर्टेड इनटू अल्कोहल ये इंटरमीडिएट है अनस्टेबल प्रोडक्ट है दिस वन इज अ अनस्टेबल प्रोडक्ट जो के फौरन क्या हो जाता है चेंज हो जाता है अब सुनिएगा अनस्टेबल प्रोडक्ट कैसे चेंज होगा किस तरह से चेंज होगा ये हम देखते हैं पहले इसको समझ लीजिए मैं इसको इस तरह लिख रहा हूं समझाने के लिए अब फौरन कैसे चेंज होगा ऑक्सीजन क्या करेगा अपना बॉन्ड यहां पे शिफ्ट करेगा जैसे ये बॉन्ड क्या करेगा यहां पे शिफ्ट करेगा यहां से क्या हो जाएगा हाइड्रोजन रिमूव अब जैसे ये इधर बॉन्ड शिफ्ट करेगा ये वाला बॉन्ड भी क्या हो जाएगा यानी ब्रेक हो जाएगा अगेन एल्डिहाइड का क्या हो जाएगा कन्वर्ट हो जाएगा और नेक्स्ट क्या हो जाएगा ये ऑक्सीजन एक और ऑक्सीजन लेगी फ्रॉम द वाटर मॉलिक्यूल और क्या हो जाएगा ये अटैच हो जाएगा यानी कि कीटोन ग्रुप के अंदर क्या हो जाएगा कीटोन ग्रुप के अंदर जस्ट लाइक चेंज हो जाएगा सी डबल बॉन्ड इनटू ओ अब एक्चुअल देखिए किस तरह से ये जो ऑक्सीजन आके इस कार्बन पे अटैक कर रही है ये वाला ऑक्सीजन यानी हाइड्रोजन भी रिमूव हो रहा है ये ऑक्सीजन यहां पे अटैक की उस ऑक्सीजन ने ना सिर्फ यहां पे अटैक किया बल्कि इस ऑक्सीजन ने आके इस कार्बन पे अटैक करके ये OH भी रिमूव कर दिया अब ये H और ये OH मिलकर क्या बना देंगे वाटर मॉलिक्यूल दिस इज कन्वर्टेड इनटू वाटर मॉलिक्यूल अब स्ट्रक्चर क्या हो जाएगा कुछ इस तरह से C इनटू क्या हो जाएगा C 4 5 अब क्या हो जाएगा फिफ्थ कार्बन में ये ऑक्सीजन क्या हो जाएगी अटैच हो जाएगी देखिए इस ऑक्सीजन ने ना सिर्फ यहां पे अटैक किया बल्कि पोटेंशियली एक्टिव कार्बन पे भी अटैक किया इस ऑक्सीजन ने इस कार्बन पे भी पोटेंशियली एक्टिव कार्बन पे भी यहां से इसके साथ क्या अटैच है H इनटू क्या बनेगा CH2O इनटू क्या हो जाएगा फास्फेट अब नेक्स्ट क्या हो जाएगा एस सच स्ट्रक्चर क्या रहेगा वैसा का वैसा दिस इज सेड टू बी अ 6-phosphoglucolactone इट इज सेड टू बी अ ये क्या हो जाएगा 6-phosphoglucolactone फास्फो ग्लूकोनेट इलेक्ट्रॉन क्या हो जाएगा ये कन्वर्ट हो जाएगा कौन सी चीज ग्लूकोज तो ये डबल स्टेप है पहले क्या हो रहा है ग्लूकोज कन्वर्ट हो रहा है ग्लूकोज 6 फॉस्फेट के अंदर देन ग्लूकोज 6 फॉस्फेट डायरेक्टली इसके अंदर कन्वर्ट हो यानी इसके अंदर कन्वर्ट होगा बट इंटरमीडिएट स्टेप बनता है जब इंटरमीडिएट स्टेप इस क्या हो जाएगा कि सिंपल इसकी रिडक्शन हुई अब क्या हो जाएगा इस स्टेप के अंदर एक चीज एंजाइम दोनों का सेम है यहां से लेकर यहां कौन सी चीज ऐड हुई यानी देखिए यहां से एक हाइड्रोजन रिमूव हुई एक हाइड्रोजन ये दो हाइड्रोजन है तो यहां पे NADP आएगा प्लस ये रिड्यूस होकर क्या बना देगा NADPH2 क्या करेगा प्रोड्यूस करेगा इट इज कन्वर्टेड इनटू NADPH2 कि ये NADPH2 के अंदर क्या हो जाएगा कन्वर्ट हो जाएगा और एंजाइम क्या होगा ग्लूकोज 6 फॉस्फेट डीहाइड्रोजिनेज क्योंकि हाइड्रोजन क्या हुआ रिमूव हुआ
ग्लूकोज 6 फॉस्फेट, ग्लूकोज 6 फॉस्फेट डीहाइड्रोजिनेज, दिस इज द नेम ऑफ एंजाइम ग्लूकोज 6 फॉस्फेट डीहाइड्रोजिनेज, जो कि इसको इसके अंदर क्या कर देगा, कन्वर्ट कर देगा। देन इन द नेक्स्ट फॉस्फेट ग्लूकोज 6 फॉस्फो ग्लूकोलेक्टोन जो होगा, क्या 6 फॉस्फो ग्लूकोलेक्टोन इज कन्वर्टेड इनटू अ 6 फॉस्फो ग्लूकोनेट, कि ये 6 फॉस्फो ग्लूकोनेट के अंदर क्या हो जाएगा, कन्वर्ट हो जाएगा 6 फॉस्फो ग्लूकोनेट के अंदर, कैसे, विद द एडिशन ऑफ वाटर मॉलिक्यूल, विद द एडिशन ऑफ वाटर मॉलिक्यूल, ये वाटर मॉलिक्यूल क्या होगा, ऐड होगा इन द प्रेजेंस ऑफ क्या होगा, मैग्नीशियम आयन, ये मैग्नीशियम आयन कोफैक्टर के तौर पे इस्तेमाल होगा, फिर द एंजाइम, ये एंजाइम क्या होगा, दैट इज कॉल्ड एज लैक्टोनेज, द एंजाइम इज सेड टू बी अ लैक्टोनेज व्हिच इज यूटिलाइज, ये एंजाइम लैक्टोनेज इज 6 फॉस्फो ग्लूकोनेट को किस में कन्वर्ट करेगा, चेंजेस देखिए वाटर के अंदर ये दो चीजें H एंड OH में इस तरह लिखे, तो नेगेटिव एंड पॉजिटिव, ये नेगेटिव चार्ज आके इस कार्बन पर अटैक करके ये वाला बॉन्ड ब्रेक, जस्ट ये वाला बॉन्ड क्या हो जाएगा, ब्रेक हो जाएगा और कुछ भी चेंजेस नहीं है, जैसे ये वाला बॉन्ड ब्रेक होगा इसमें स्ट्रक्चर चेंज हो जाएगा, C डबल बॉन्ड O into O, O ये हाइड्रोजन क्या हो जाएगा, सेल्फ फ्रीक्वेंसी के अंदर मौजूद रहेगा into C। अब देखिएगा हाइड्रोजन कौन से कौन से रिमूव हुए, 6 फॉस्फो इलेक्ट्रॉन के अंदर क्या हुआ, ये चेंज हुआ ग्लूकोनेट के अंदर चेंज हुआ, बाकी स्ट्रक्चर एज सच रहेगा, OH H C OH H into H C, देन क्या हो जाएगा दिस वन द फोर्थ कार्बन, ये क्या हो जाएगा OH H into C OH into H into क्या हो जाएगा CH2O into P फॉस्फेट, तो इसका नेम क्या कहलाएगा, 6 फॉस्फो ग्लूकोनेट, 6 फॉस्फो ग्लूकोनेट के अंदर क्या हो जाएगा, कन्वर्ट हो जाएगा, इट इज कन्वर्टेड इनटू 6 फॉस्फो ग्लूकोनेट विद द हेल्प ऑफ एंजाइम दैट इज सेड टू बी अ लैक्टोनेज, क्या कहते हैं एंजाइम लैक्टोनेज, देन दिस प्रोडक्ट इज कन्वर्टेड इनटू, अगर इस प्रोडक्ट की कन्वर्जन देखें तो ये प्रोडक्ट इन द प्रेजेंस ऑफ ऑक्सीजन ये नेक्स्ट कंपोनेंट के अंदर क्या हो जाएगा, चेंज हो जाएगा, और नेक्स्ट कंपोनेंट क्या है, दैट इज सेड टू बी अ यानी राइबोज 5 फॉस्फेट, कि राइबोज 5 फॉस्फेट के अंदर चेंज हो जाएगा विद द रिमूवल ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड, विद द रिमूवल ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड, तो ये किस में चेंज हो जाएगा, विद द रिमूवल ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड इन द प्रेजेंस ऑफ मैग्नीशियम आयन, दिस रिएक्शन कैन बी टेक प्लेस, और क्या हो जाएगा एक प्रोडक्शन किस चीज की होगी, दैट इज यूज फॉर द प्रोडक्शन ऑफ NADP+, क्या हो जाएगा चेंज हो जाएगा NADH2 के अंदर, NADPH2 के अंदर हम कन्वर्जन देखते हैं विद द हेल्प ऑफ एंजाइम, दैट एंजाइम इज नेम्ड एज क्या कहेंगे, 6 फॉस्फो ग्लूकोनेट डीहाइड्रोजिनेज, 6 फॉस्फो ग्लूकोनेट, 6 फॉस्फो ग्लूकोनेट डीहाइड्रोजिनेज, 6 फॉस्फो ग्लूकोनेट डीहाइड्रोजिनेज एंजाइम की मदद से। अब चेंजेस देखिएगा स्ट्रक्चर्स के अंदर, चेंजेस समझिए, ये वाला बॉन्ड क्या हो जाएगा, ब्रेक, ये वाला बॉन्ड राइबोयूलोज 5 फॉस्फेट के अंदर जब चेंज होगा ये वाला बॉन्ड क्या हो जाएगा, ब्रेक हो जाएगा, राइबोयूलोज 5 फॉस्फेट के अंदर जब चेंज होगा ये वाला बॉन्ड क्या हो जाएगा, ब्रेक। अब ये कंपोनेंट क्या हुआ, ब्रेक, अब समझिए ये हाइड्रोजन ऑक्सीजन के पास लोन पेयर है, ये ऑक्सीजन क्या करेगा, अपना लोन पेयर क्या करेगा, यहां पे शिफ्ट करेगा, जैसे इसको लोन पे शिफ्ट करेगा ये वाला बॉन्ड हेटेरोटिकली इलेक्ट्रॉन हाइड्रोजन के पास, ये हाइड्रोजन आके इसकी वैलेंसी को पूरा करेगा ये वाला बॉन्ड भी ब्रेक। अब क्या होगा, रिलीज हो जाएगा ये कार्बन डाइऑक्साइड, रिलीज हो जाएगी प्लस स्ट्रक्चर क्या बनेगा, देखिए पहले था CHOH, CHOH एक हाइड्रोजन फॉर्म आया, क्या बना CH2OH into C, पहले सिंगल बॉन्ड O into F into C था, अब क्या हुआ डबल बॉन्ड विद O, ये वाला हाइड्रोजन भी क्या हो जाएगा रिमूव, दैट इज डबल बॉन्ड विद O के अंदर कन्वर्ट हो जाएगा। अब देखिए नेक्स्ट, उसके बाद यानी डबल बॉन्ड विद O के अंदर क्या हो जाएगा, ये कन्वर्ट हो जाएगा, एक हाइड्रोजन यहां से क्या हो जाएगा रिमूव होगी, एक यहां से मिलके क्या बना देगा NADPH2। नेक्स्ट उसके बाद एज सच स्ट्रक्चर वैसे का वैसा करेंगे, लिख देंगे एज सच वैसे का वैसा स्ट्रक्चर क्या हो जाएगा, आ जाएगा This is said to be a ribosomal 5 phosphate. Ribosomal 5 phosphate. Ribosomal 5 phosphate के अंदर क्या हो जाएगा, चेंज हो जाएगा। It is now converted into a ribosomal 5 phosphate. Ribosomal 5 phosphate के
चेंज हो जाएगा. देन राइबोस 5 फास्फेट इज कन्वर्टेड इनटू डी राइबोस 5 फास्फेट. डी राइबोस 5 फास्फेट के अंदर क्या हो जाएगा, चेंज हो जाएगा. डी राइबोस 5 फास्फेट के अंदर क्या हो जाएगा, चेंज हो जाएगा. इट इज नॉट कन्वर्टेड इनटू अ डी राइबोस 5 फास्फेट विद द हेल्प ऑफ एंजाइम फास्फो. यानी क्या हो जाएगा, दैट इज द यानी फास्फो पेंटोज आइसोमेरेज. That is phospho pentose isomerase. इस enzyme की मदद से क्या हो जाएगा, चेंज हो जाएगा. phospho pentose isomerase के मौजूदगी में या फिर isomer में चेंज हो जाएगा. कैसे आप इसको समझे, किस तरह से मैं इसको ओपन करके लिख रहा हूं समझाने के लिए. एच एच ये ओ एच ऑक्सीजन अपना इलेक्ट्रॉन यहां शिफ्ट करेगा, ये वाला बॉन्ड भी ब्रेक हो जाएगा. ये आप यहां शिफ्ट करेगा, ये वाला बॉन्ड भी ब्रेक हो जाएगा. ऑक्सीजन जाके यहां पे अटैक करेगा, ये वाला बॉन्ड भी ब्रेक. यानी विद इन द सेम मॉलिक्यूल चेंजेस है. क्या बना, सी डबल बॉन्ड विद द ऑक्सीजन, सिंगल बॉन्ड विद द हाइड्रोजन बचा हुआ है. नेक्स्ट क्या है, SI ट्रिपल कार्बन विद OH. नेक्स्ट क्या बनेगा, OH इनटू नेक्स्ट क्या बनेगा, OH इनटू क्या बनेगा, CH2O इनटू फास्फेट. दैट इज कन्वर्टेड इनटू अ राइबोस 5 फास्फेट. कि ये राइबोस 5 फास्फेट के अंदर क्या हो जाएगा, चेंज हो जाएगा. राइबोस 5 फास्फेट के अंदर क्या हो जाएगा, चेंज हो जाएगा. इट इज नॉट कन्वर्टेड इनटू अ राइबोस 5 फास्फेट. दिस इज द यानी नॉन ऑक्सीडेटिव फेज. ये टोटल प्रोसेस क्या है, यानी अगर देखा जाए ऑक्सीड ये टोटल ऑक्सीडेटिव पाथवे है. दिस इज सेड टू बी ऑक्सीडेटिव. यानी ऑक्सीजन की मौजूदगी में हो रहा है. पहले क्या हो रहा है, ग्लूकोज इज कन्वर्टेड इनटू 6 फास्फो यानी ग्लूकोज 6 फास्फेट. ग्लूकोज 6 फास्फेट इज कन्वर्टेड इनटू अनस्टेबल प्रोडक्ट एंड देन इट इज फाइनली कन्वर्टेड इनटू व्हाट होगा, जिसके अंदर और भी इन्वॉल्वमेंट होगी. अब हम इसकी देखते हैं इंपॉर्टेंट प्रोडक्शन ऑफ NADPH2 बाय एक्सोज मोनोफॉस्फेट. इंपॉर्टेंस ऑफ एक्सोज मोनोफॉस्फेट शंट. व्हाट आर द इंपॉर्टेंस ऑफ एक्सोज मोनोफॉस्फेट शंट. एक्सोज मोनोफॉस्फेट शंट की इंपॉर्टेंस. व्हाट आर द इंपॉर्टेंस ऑफ एक्सोज मोनोफॉस्फेट शंट. एक्सोज मोनोफॉस्फेट शंट इंपॉर्टेंस ऑफ एक्सोज मोनोफॉस्फेट शंट. HMMP शंट की इंपॉर्टेंस. व्हाट आर द इंपॉर्टेंस ऑफ एक्सोज मोनोफॉस्फेट शंट. कि एक्सोज मोनोफॉस्फेट शंट की इंपॉर्टेंस क्या है. व्हाट आर द डिफरेंट यानी क्या हो जाएगा, एक्सोज मोनोफॉस्फेट शंट की क्या हो जाएगी इंपॉर्टेंस क्या. With type of the importance are यानी क्या हो जाएगा, possessed by hexose monophosphate shunt. Hexose monophosphate shunt किस तरह की importance रखता है, किस तरह की importance. इससे पहले चीज glucose is converted into glucose 6 phosphate. देखो आपका glucose का ये glucose यानी glucose 6 phosphate is converted into. देखिए water क्या हो जाएगा, addition हुआ. water का addition हुआ क्या हुआ, oxygen आके यहाँ पे attack करेगी. oxygen ना सिर्फ यहाँ पे बल्कि यहाँ पे भी attack करेगी. यहाँ से OH यहाँ से H2O क्या बना देगा water. और ये वाला बॉन्ड यहां पे शिफ्ट हो जाएगा. इट इज कन्वर्टेड इनटू दिस बॉन्ड. देन दिस प्रोसेस कैन बी अकर टू प्रोड्यूस दिस बॉन्ड. अब पहला क्या है, द फास्फेट शुगर पेंटोज शुगर फॉर्म. अब पहला क्या है, प्रोडक्शन ऑफ न्यूक्लियोटाइड्स. प्रोडक्शन ऑफ न्यूक्लियोटाइड्स. न्यूक्लियोटाइड्स की प्रोडक्शन के अंदर इन्वॉल्व. प्रोडक्शन ऑफ न्यूक्लियोटाइड. न्यूक्लियोटाइड्स की प्रोडक्शन के अंदर विच इज यूज फॉर द सिंथेसिस ऑफ डीएनए. कैसे, देखिए जो ग्लूकोज है, ग्लूकोज जो यहां पे इस्तेमाल हुआ, ग्लूकोज हेक्सोज मोनोफॉस्फेट शंट से पास होते हुए इसका फाइनल प्रोडक्ट क्या बनता है. द फाइनल प्रोडक्ट ऑफ द ग्लूकोज इज क्या हो जाएगा, राइबोस 5 फॉस्फेट. राइबोस 5 फॉस्फेट which is a pentose sugar and pentose sugar is present in the structure of nucleotide. ये जो pentose sugar है ये किसके अंदर मौजूद होगी, structure of nucleotide या structure of
न्यूक्लियोटाइड्स के अंदर मौजूद है। ये न्यूक्लियोटाइड्स मिलकर क्या बनाती है, यानी क्या हो जाएगा, डीएनए डीऑक्सीराइबोन्यूक्लिक एसिड और आरएनए राइबोन्यूक्लिक एसिड में चेंज हो जाता है। तो पहला क्या है, फॉर द प्रोडक्शन ऑफ दिस फॉर्म, देन मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रोडक्ट फॉर्म बाय एचएमपी शंट इज एनएडीकेटू यूजफुल फॉर मेटाबॉलिक पाथवेज, प्रोडक्शन ऑफ यूज्ड इन मेटाबॉलिक पाथवे, यूज्ड इन मेटाबॉलिक पाथवेज। मेटाबॉलिक पाथवे के अंदर यूज क्या होगा, जो यहां पे क्या बन रहा है, अगर आप देखिए कौन सी चीज बन रही है, यानी NADPH2 ये जो बन रहा है, दिस इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रोडक्ट, मोस्ट इंपॉर्टेंट है किस चीज के लिए, फॉर मेटाबॉलिक पाथवे, फॉर मेटाबॉलिक पाथवे, मेटाबॉलिक पाथवे के लिए सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट ये मॉलिक्यूल है। अब वो मेटाबॉलिक पाथवे कौन सी टाइप की हो सकती है, अगर हम देखें किस टाइप के मेटाबॉलिक पाथवे के अंदर इन्वॉल्व होता है, तो पहला मेटाबॉलिक पाथवे है कोलेस्ट्रॉल सिंथेसिस। क्या होगा मेटाबॉलिक पाथवे देखा जाए तो क्या होगा, कोलेस्ट्रॉल सिंथेसिस, कोलेस्ट्रॉल सिंथेसिस, कि वो कोलेस्ट्रॉल सिंथेसिस के अंदर क्या होगा इन्वॉल्व होगा, इट कैन बी आल्सो यूटिलाइज्ड कोलेस्ट्रॉल सिंथेसिस के अलावा अगर देखा जाए फॉर द प्रोडक्शन ऑफ स्टीरॉइड हार्मोन, फॉर द प्रोडक्शन ऑफ स्टीरॉइड्स, स्टीरॉइड्स जो बॉडी बिल्डिंग के लिए इस्तेमाल किए जाते हैं। नेक्स्ट क्या होगा, इट इज आल्सो यूज्ड फॉर द प्रोडक्शन ऑफ, अगर देखा जाए तो किस चीज के लिए, फॉर द प्रोडक्शन ऑफ लिपिड्स, सम अदर लिपिड्स एंड फैटी एसिड, कि ये लिपिड्स और फैटी एसिड्स की प्रोडक्शन के लिए भी क्या होता है इन्वॉल्व होता है, इट इज आल्सो यूज्ड फॉर द प्रोडक्शन ऑफ द लिपिड्स एंड एज वेल एज द फैटी एसिड्स के प्रोडक्शन के अंदर इन्वॉल्व होता है, इट इज यूज्ड फॉर द प्रोसेस ऑफ लिपोजेनेसिस, लिपोजेनेसिस के अंदर क्या होता है इन्वॉल्व होता है। नेक्स्ट क्या है, इट इज आल्सो यूज्ड टू सर्टेन क्या होगा, सिंथेसाइज सर्टेन अमाइनो, सर्टेन अमाइनो एसिड सिंथेसाइज विद द हेल्प ऑफ NADH2, पहला मोस्ट इंपॉर्टेंट ये, दूसरा NADPH2 इन्वॉल्व इन द सिंथेसिस ऑफ, इन्वॉल्व इन सिंथेसिस ऑफ सर्टेन अमाइनो एसिड, के अमाइनो एसिड्स की सिंथेसिस के अंदर भी क्या होता है इन्वॉल्व होता है, दैट इज आल्सो इन्वॉल्व इन द सिंथेसिस ऑफ अमाइनो एसिड, अमाइनो एसिड्स की सिंथेसिस के अंदर क्या होता है इन्वॉल्व होता है। और अगर थर्ड इसका बेस्ट यूजेस देखा जाए, दैट इज आल्सो यूज्ड एज ऑक्सीडेटिव एजेंट, ऑक्सीडेटिव एजेंट, पावरफुल ऑक्सीडेटिव एजेंट व्हिच इज यूज्ड टू यूज फॉर प्रोटेक्शन ऑफ द बॉडी, प्रोटेक्शन ऑफ बॉडी, बॉडी की प्रोटेक्शन के लिए प्रॉपर इन्वॉल्व होती है, यानी रॉस स्पीशीज, रिएक्टिव ऑक्सीजन स्पीशीज, रिएक्टिव ऑक्सीजन स्पीशीज बनाने के लिए क्या होता है इन्वॉल्व होता है। दिस इज आवर टॉपिक, ये था ऑक्सीडेटिव पाथवे, कल जो हम पढ़ेंगे दैट इज नॉन ऑक्सीडेटिव पाथवे, नॉन ऑक्सीडेटिव के ऑक्सीजन की एब्सेंस के, यानी इस प्रोडक्ट का नंबर इसको नॉन ऑक्सीडेटिव, और एमबीबीएस के लिए यानी बीबीएस के लिए डीपीटी के लिए ऑक्सीडेटिव पाथवे भी इंपॉर्टेंट है, नॉन ऑक्सीडेटिव पाथवे भी, और मोस्टली पढ़ाया क्या जाता है नॉन ऑक्सीडेटिव पाथवे पढ़ाया जाता है, जो कि क्या होता है कि हम देखें अगर वो प्रॉपरली तौर पर, लेकिन उससे बेस्ट ये पाथवे जो